जानवर आ जाते हैं दोस्तों तो हमें संभालने के लिए जाना पड़ता है। तो दोस्तों हम खेत में जा रहे हैं। दोस्तों हम खेत में पहुंच चुके हैं। यहाँ पे बहुत सारे जंगली जानवर आते हैं दोस्तों रात को, तो इसलिए हमें संभालने के लिए आना पड़ता है दोस्तों। अगर हम संभालेंगे नहीं तो जंगली जानवर सारा ही खेत का जो फसल है दोस्तों वो खा जाते हैं। तो दोस्तों हम आगे चलते हैं, गाड़ी यहाँ पे लगा के। ये हमने गाड़ी, आपको कुछ देखा ही नहीं दे रहा होगा। हेलो दोस्तों, ये हम रात को अभी खेत में आए दोस्तों। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, जो भी हमने फसल लगाई है वो क्या होता है दोस्तों कि रात को यहाँ पे जंगली जानवर आते हैं, जैसे कि जंगली सूअर हो गया या फिर जंगली हिरन, वो बड़े नीलगाय बोलते हैं उसको, वो आते हैं दोस्तों। जो हमने खेत में जो भी फसल लगाई उससे बर्बाद करके चले जाते हैं। इसलिए दोस्तों हमें उनको तो हम नुकसान नहीं पहुंचा सकते, इसलिए हमें उनको यहाँ से भगाना पड़ता है। तो दोस्तों उसके लिए हमें यहाँ पे रुकना पड़ता है और बैटरी से देखना पड़ता है कि कौन सा जानवर आ रहा है, क्या हो रहा है। तो दोस्तों चलिए हम इस वीडियो में देखते हैं कि आगे हम रात में क्या और क्या क्या होता है दोस्तों। ये दोस्तों हमारा गेहूं है। वो जंगली सूअर क्या करता है दोस्तों, इसमें से आके पूरा नुकसान कर देता है दोस्तों। ये गेहूं अभी आ जाएगा थोड़े दिन में, 1 महीना भर में, तो ये तब तक संभालना पड़ता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये ऐसा हमारा गेहूं है और इधर से जवार है। वो क्या करते हैं दोस्तों जंगली सूअर कि जवार में छुप के रहते हैं और अचानक से हम पे हमला भी कर सकते हैं दोस्तों। तो हमें चौकन्ना रहना पड़ता है, तो हमें देखते रहना पड़ता है दोस्तों कि कहीं पे कोई जानवर तो नहीं है। दोस्तों लोगों को लगता है किसान का काम आसान होता है, लेकिन मैं भी इस शहर में रहता हूँ, लेकिन जब भी गांव आता हूँ तो मैं ऐसे रात को आ जाता हूँ, तो मुझे पता चलता है कि उनका काम बहुत ही मुश्किल है दोस्तों। ये दोस्तों हमने यहाँ पे ठंडी थोड़ी पड़ गई है, इसलिए कैंप फायर लगा लिया है। अभी इसको आग लगाएंगे दोस्तों। वो हमारे साथी किसान उधर से चिल्ला रहे दोस्तों कि कोई जंगली जानवर आ गया है। उनका आवाज सुनने के लिए आपको थोड़ा बारीकी से ध्यान देना पड़ेगा। वो देखो वो जंगली सूअर आ गया बोल के चिल्ला रहे दोस्तों। तो वो अपने खेत की तरफ आ सकता है दोस्तों, तो हमें ध्यान से रहना पड़ेगा थोड़ा। वो देखो दोस्तों, वो आ गया बोल के चिल्ला रहे हैं। वो सब भाग रहे दोस्तों, उधर लगता है कोई जंगली जानवर आ गया है। वो हमें आंखें दिखाई दे रही है दोस्तों एक जानवर की, कोई तो भी। वो देखो दोस्तों, आपको दिखाई दे रही है, वो आंखें चमक रही है दोस्तों उधर लाइट में। ये बैटरी के उजाले में आंखें चमक रही है दोस्तों जानवर के। वो देखो वो जा रहा है। वो दोस्तों वो लगता है हिरन है दोस्तों। वो खेत के नीचे से वो आपको दिखाई दे रहा होगा। आपको ये कैमरे में तो दिखाई नहीं देगा वो दोस्तों। मैं थोड़ा पास जाने की कोशिश करूंगा, लेकिन दोस्तों मुझे डर लग रहा है। वो दोस्तों हिरन है वो दोस्तों। हमें दम से जाना पड़ेगा दोस्तों। वो आपको आंखें दिखाई देगी दोस्तों उसकी। ये बैटरी का पॉइंट जहाँ पे जा रहा है दोस्तों, वहां पे देखिए कुछ दिया क्या दोस्तों दिखाई। दोस्तों यहाँ पे ठंड बढ़ गई है, तो इसलिए हमने थोड़ी आग जला ली है। ये बॉन फायर, जो सिटी में लोग बॉन फायर कहते हैं,
वैसे हम आग जलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो बुझते जा रही है दोस्तों। इसे हम प्रॉपरली जला देंगे। ये दोस्तों हमने आग जला ली है और यहाँ पे आपको मैं थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा हूँगा, थोड़ा थोड़ा दिख रहा हूँगा, लेकिन इसके वजह से क्या कि जो ठंड बज रही थी वो कम हो गई दोस्तों। और जो भी एक डार्कनेस थी, जो हमारे लाइफ में एक डार्कनेस होती है, वो पूरी वैनिश हो जाती है दोस्तों इसके वजह से। आपको भी कभी कभी दोस्तों कहीं पे खुले में जाके एक कैंप का एक्सपीरियंस करना चाहिए, तो आपको एकदम इसका फील जो है वो पता चलेगा दोस्तों। वो दोस्तों हमारे साथी उधर से चिल्ला रहे, जो जानवरों को भगा रहे। हिरन, लगता है हिरन आती है दोस्तों यहाँ पे। वो क्या करती है कि गेहूँ जो अभी थोड़ा सा पका नहीं है, बोले तो थोड़ा ऐसा नरम होता है, तो उससे खाने के लिए हिरन आती है और उससे वो पूरा अच्छा लगता है, तो उसको खा के यहाँ से चले जाती है। आग की लपटें मेरी तरफ आ रही है दोस्त। ये दोस्तों एकदम अच्छा एक्सपीरियंस होता है। इससे क्या होता है कि आप जो शहर में मैं जब रहता हूँ तो वहाँ पे क्या करता हूँ दोस्तों कि रात को ये टाइम पे मैं मोबाइल लगा के वीडियो देखते रहता हूँ या फिर कुछ भी अपना ऑनलाइन काम करते रहता हूँ। लेकिन यहाँ पे आने के बाद एक सुकून, ऐसे थोड़े कीड़ों की आवाज़ और जो एकदम साइलेंट रहता है दोस्तों, तो उससे क्या होता है कि मन को शांति मिलती है।